नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में दिल से स्वागत है। देखिए दोस्तों, बारिश थम चुकी है और आज अब हाईवे का नज़ारा सच में देखने लायक है। चारों तरफ हरियाली और धुले हुए पेड़ पौधे प्रकृति की सुंदरता और भी बढ़ा रही है। सड़क पर हल्की हल्की पानी की चमक, ठंडी हवाएं और बादलों से घिरा हुआ आसमान सफ़र को बेहद सुनहरा बना रहा है। बारिश के बाद वातावरण इतना साफ हो जाता है कि हर दृश्य मन को